मौसम बदल रहा है और बदलते मौसम के साथ हर घर में किसी न किसी को सर्दी जुकाम बुखार ये सब लगा ही रहता है। तो आज इसीलिए मैं आपके साथ काढ़ा की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। इस तरह से काढ़ा आप बनाएंगे तो जो बदलते मौसम की दिक्कतें आती हैं वो काफ़ी हद तक दूर हो जाएंगी और इसको बनाना भी बहुत आसान है। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। तो इस तरह से काढ़ा बनाने के लिए सबसे पहले 1.5 कप पानी लेंगे। 1.5 कप पानी में 1 कप काढ़ा बनके तैयार होगा। पहले हम पानी में सारी चीज़ें डाल देंगे, उसके बाद गैस ऑन करेंगे। तो मैंने यहाँ पे 10 से 12 काली मिर्च लिया है और 2 छोटा टुकड़ा दालचीनी का है, 4 लौंग है, 1 छोटी इलायची है। इसको दरदरा कर लेंगे, पीसना नहीं है, बस दरदरा करना है ताकि इसका फ्लेवर पानी में अच्छी तरीके से आ जाए। और पानी में इसको डाल देंगे। अब लेंगे 1.5 से 2 इंच अदरक का टुकड़ा और इसको भी कूट लेंगे। इसको भी पानी में डाल देंगे। अब इसमें डालेंगे 1 तेज पत्ता तोड़ के डालेंगे और 1 छोटा चम्मच अजवाइन। मैं ये काढ़ा अपनी सासू माँ के लिए बना रही हूँ, उनको बहुत ज़्यादा सर्दी हुई है तो मैंने सोचा कि क्यों ना ये वीडियो आप लोगों के साथ भी शेयर किया जाए, क्योंकि अभी मौसम चेंज हो रहा है तो बहुत से लोगों को इसकी ज़रूरत पड़ सकती है। तो आज इसीलिए मैं काढ़ा की रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो अब इसमें डालेंगे 1/4 छोटा चम्मच काला नमक। काला नमक इसमें बहुत ज़रूरी है क्योंकि सर्दी में जो बलगम होता है उसको ये निकालने का काम करता है। और 6 से 7 तुलसी की पत्ती डाल देंगे। और यहाँ पे मैं मिश्री ले रही हूँ तो यहाँ पे ये धागे वाला मिश्री है, आप भी धागे वाला ही लीजिएगा। वो जो कटिंग वाला आता है वो नहीं लीजिएगा, वो चीनी का ही टुकड़ा होता है, बड़ा रहता है। अगर आप मिश्री नहीं लेना चाहते हैं तो मिश्री की जगह पे गुड़ ले लीजिए, लेकिन चीनी बिल्कुल ना लीजिए। देखिए किस तरह से इसमें धागा है, इस तरह से ये धागे से जुड़ा रहता है। तो इसको लेंगे, स्वाद अनुसार लेंगे, जितना मीठा आप पी सकते हैं उतना ले लीजिए। इसको डाल देंगे। मैंने धागे सही डाला है, जब ये मिश्री पिघलेगा तो धागा अपने आप से निकल जाएगा और छानने में ये अलग हो जाएगा। अब यहाँ पे डालेंगे आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर एंटीसेप्टिक होता है तो हल्दी पाउडर बहुत ज़रूरी है। और थोड़ा सा चाय की पत्ती डालेंगे, 1 छोटा चौथाई चम्मच है। कोई भी चाय की पत्ती आप ले सकते हैं जो घर में यूज करते हैं। अब इसको गैस पे चढ़ा देंगे। तो मैंने गैस ऑन करके गैस फ्लेम पे इसको चढ़ा दिया है। ध्यान रखेंगे कि गैस फ्लेम बिल्कुल लो रखेंगे। लो गैस फ्लेम पे 8 से 10 मिनट धीरे धीरे इसको पकने देंगे। जितना बढ़िया धीरे धीरे ये पकेगा, सारे मसाले का फ्लेवर उतना ही बढ़िया आएगा पानी में। और इसको ढक के पकाएंगे ताकि इसका फ्लेवर उड़े नहीं। देखिए उबाल आने लगा है, फिर से ढक देंगे और अच्छी तरीके से पकने देंगे। इसको इतना पकाएंगे कि जो आधा कप पानी हम डाले थे वो पूरा जल जाए और सिर्फ 1 कप पानी बचे। तो पूरा पानी जल गया है, सिर्फ 1 कप पानी बचा है। तो अब इसको छान लेंगे, आधा छानेंगे, आधा इसी में रहने देंगे। तो अभी मैं आधा पीने के लिए दे रही हूँ और आधा ढक के रख देंगे। इसको दोपहर में फिर से गर्म करके और फिर से पीने के लिए दे दूँगी। तो दिन में 2 बार पी सकते हैं, 3 बार पी सकते हैं, नुकसान नहीं करेगा। तो इसको ढक के रख देंगे अभी। तो देखिए काढ़ा बन के तैयार हो गया है। इसको पीने में बस आप ध्यान रखिए कि इसको गरम गरम पीजिए और इसको पीने के आधा घंटे बाद तक कुछ भी आपको खाना पीना नहीं है। हो सके तो कोई चद्दर या कंबल, जिस चीज़ की ज़रूरत आपको महसूस हो रही हो, उसको ओढ़ के आधा से 1 घंटे के लिए सो जाइए। और जब आप जगेंगे तो देखेंगे कि बिल्कुल फ्रेश लग रहा है और जो भी सर्दी खांसी या बलगम जो भी है उसमें बहुत ज़्यादा राहत मिलेगी। आप इसको दिन में 2 से 3 बार पी सकते हैं। 2 दिन तक ही पिएंगे तो आपकी सर्दी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। मेरे घर में जब भी किसी को सर्दी होती है तो मैं इसी तरह से काढ़ा बना के देती हूँ और ज़्यादा से ज़्यादा 2 दिन में ही सर्दी ठीक हो जाती है। सर्दी होती है तो सर्दी में शरीर दर्द और बुखार भी होता है, तो उसमें भी इससे काफ़ी राहत मिलता है। तो आपसे जब भी आपको सर्दी हो तो 2 से 3 बार आप पहले इसको पी लीजिए। उसके बाद आपको जो भी इलाज करना हो कीजिए या डॉक्टर को दिखाइए, लेकिन पहले आप इसको पी लीजिए। तो मुझे पूरा विश्वास है कि आप इसी से ठीक हो जाएंगे। अगर आपको मेरा ये काढ़ा बनाने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो। टेक केयर, बाय बाय।